Good morning, 9th standard. Happy New Year to all and welcome back to English class. Today we are going to do the poem from your English Beehive textbook, Rain on the Roof. Rain on the Roof, which is written by Coates Keeney. Coates Keeney, he was born in 1826 in New York. And beside being a poet, he was a lawyer, politician, and a journalist. Now the poem, Rain on the Roof, this is a poem about the rain, as the title indicates, Rain on the Roof. Have you ever experienced, you know, ki bahar barish ho raha hai aur hum ghar ke andar aaram se so rahe hain and jo barish pad rahi hai, rain ki awaaz aa rahi hai, pitter patter rainfall, hai na? Theek hai, experience kiya hai na hum logo ne, wonderful na, kitna beautiful lagta hai na. So this poem also, in this poem also, the poet was sitting in the dormitory. Dormitory matlab jaise boarding school hota hai na, boarding ya kahin par hum dormitories jahan par ek hi room mein bahut sare log shayad reh sakte hain. He was sitting in the dormitory and it was raining outside, right? And he has described the scenes outside very beautifully. It is a night time. Right, it is the night time and he has described it very beautifully. So let us read the poem. First I'll read the stanza. The first stanza. When the humid shadow hover over all the starry spheres and the melancholy darkness gently weeps in rainy tears. What a bliss to press the pillow of a cottage chamber bed and lie listening to the patter of the soft rain overhead. What is the meaning of humid shadow? Humid shadow yahan par mean kar rahe hain the clouds. Clouds which are full of moisture, matlab rain bearing clouds. Clouds mein kya hota hai? Moisture hota hai. Moisture that falls in the form of a rain. Hana? The humid shadow, here they are referring to the rain bearing clouds. Hover. Hover ka matlab kya hota hai? Hover ka matlab hota hai to move around something. You know, hover around something, to move around something. Theek hai? Starry sphere matlab the sky which is full of stars. Melancholy. Melancholy ka matlab hota hai sad. Sadness. Yeah, sad. Theek hai? So let us see what the poet is trying to say in the stanza. The poet is saying, when the humid shadow hovers all over all the starry spheres and the melancholy darkness gently weeps in rainy tears. The poet here is saying that when the sky, which is full of humid, the humid clouds, right, which is full of rain, which is full of humidity. And these clouds are full of moisture. And it is about to rain, right? When the humid shadows, the clouds which are full of moisture, which have rain in them, and it is about to rain. It is about to rain. And when it is a night time, right? Starry sphere matlab, over the night time, starry matlab over the sky which is full of stars, right? And at that time, these moisture laden clouds, they cover, hover matlab, they are covering the starry sky, right? Aap samajh gaye? Matlab raat ka time hai, jo hai sky par bahut sare stars dikh rahe hain aur wo stars ko hover kar raha hai badal jisme moisture hai, right? They are hovering in the starry spheres. The dark sky is very sad and the melancholy darkness.
अब ये जो स्काई जो है डार्क स्काई, क्योंकि रात का टाइम है, राइट, मेलनकोली मैंने क्या बोला, सैड, राइट, सो दिस डार्क स्काई इज वेरी सैड एंड द रेन विच इज फॉलन फ्रॉम द क्लाउड्स आर द टीयर्स. तो ऐसा लग रहा है कि जो डार्क स्काई है वो सैड है, और बिकॉज द स्काई इज सैड एंड इट इज वीपिंग, वीपिंग मतलब क्राइंग, रो रहे हैं, दिस डार्क क्लाउड्स आर क्राइंग, वीपिंग, और वो जो टीयर्स हैं, वो जो क्लाउड्स के टीयर्स क्या है, दे आर फॉलिंग इन द फॉर्म ऑफ अ रेन. कितना ब्यूटिफुली पोएट ने डिस्क्राइब किया है, और वो जो क्लाउड्स के जो टीयर्स हैं, इट इज फॉलिंग इन द फॉर्म ऑफ रेन. देन इट इज सेइंग, व्हाट अ ब्लेस टू प्रेस द पिलो ऑफ अ कॉटेज चेम्बर बेड एंड लाई लिसनिंग टू द पैटर ऑफ द सॉफ्ट रेन ओवर हेड. अब यहाँ पर पोएट बोल रहे हैं व्हाट अ ब्लिस, राइट, ब्लिस का मतलब क्या होता है, हैप्पीनेस, हैप्पीनेस, राइट. तो पोएट इज सेइंग कि कितना वंडरफुल है, हाउ हाउ हैप्पी द सीन इज आउटसाइड एंड हाउ वंडरफुल इट इज रेनिंग आउटसाइड, राइट, एंड इट इज सो, ही इज सो डिलाइटेड, ही इज सो हैप्पी, ही सेइंग व्हाट अ ब्लिस, व्हाट अ हैप्पीनेस इज दैट, कि ऐसे टाइम पर, ऐसे सीजन में, टू जस्ट सिट इन योर ओन बेडरूम विद अ पिलो ओवर हेड, ठीक है, अपने कॉटेज चेम्बर, कॉटेज चेम्बर मतलब रूम में बैठना अपने बेड पर, और अपने पिलो को प्रेस करते हुए बाहर ऊपर, अच्छा मौसम, इतना बारिश पड़ रही हो बाहर, और व्हाट इज सेइंग टू लिसन टू द पैटर, और सुनना, किसको सुनना, लिसनिंग मतलब सुनना, किसको सुनना, पैटर, पैटर मतलब आवाज, कौन सी आवाज आ रही है, जो बारिश की बूंदे जो है जब रूफ पर पड़ती हैं, राइट, बारिश की बूंदे जब रूफ पर पड़ती हैं तो आवाज आती है पैटर की. अब आप सोचोगे कि हमारे यहाँ पर तो आवाज नहीं आती है, अब अपना जो टेरेस होता है तो उस पे आवाज नहीं आती है, लेकिन अगर आप देखो जो रूफ टाउन होता है ना, रूफ टिन, जो टिन का बना हुआ रूफ अगर होता है, राइट, तो आप देखो वहां पर अगर बारिश की बूंदे गिरती हैं तो आवाज आती है ना. तो ही सेइंग व्हाट अ हैप्पीनेस इज टू जस्ट सिट इन योर रूम, लाई ऑन द बेड विद द टू एंड प्रेस द पिलो एंड जस्ट लिसन टू द रेन फॉलिंग ऑन द रूफ. वंडरफुल, ही सेइंग देन व्हाट अ ब्लिस टू लाई ऑन द बेड ऑफ अ कॉटेज चेम्बर एंड लिसन टू द पैटर ऑफ द रूम विच इज फॉलिंग, लिसन टू द पैटर ऑफ द रेन विच इज फॉलिंग ऑन द रूफ ऑफ द रूम, राइट. अब यहाँ पर इस स्टैंजा में, फर्स्ट स्टैंजा में पोएट ने डिस्क्रिप्शन दिया है रेनी नाइट का, विच इज इंजॉइंग. देन सेकेंड स्टैंजा में ही सेज एवरी टिंकल ऑन द शिंगल्स हैज एन एको इन द हार्ट. एवरी टिंकल अगैन, यहाँ पर साउंड, कौन सा साउंड, जो रिंगिंग, रिंगिंग का साउंड है. एंड शिंगल्स, शिंगल्स यू नो, आप लोगों ने अगर कभी रूफ देखी है तो रूफ में जैसे ब्राउन कलर के टाइल्स होते हैं ऐसे, यू नो, सिलेंड्रिकल शेप में वो टाइल्स में, और उसके ऊपर जब बारिश पड़ती है तो आवाज आती है ना, तो वो काय की आवाज आती है, टिंगल की आवाज आती है, ऐसे टन टन आवाज, जैसे आवाज आ रही हो जैसे. और शिंगल्स क्या होती हैं, वो जो टाइल्स जो है उसको अपन बोलते हैं शिंगल्स, है ना, जो सिलेंड्रिकल शेप में जिनकी रूफ बनी हुई होती है ब्राउन कलर की. तो यर इज सेइंग एवरी टिंकल मतलब जो भी शिंगल के ऊपर जो बारिश पड़ रही है और उसकी जो टिंकलिंग की आवाज आ रही है, ऐसा लग रहा है हार्ट में वो एको करती जा रही है. एंड थाउजेंड ड्रीमी फैंसीज इन टू बिजी बींग स्टार्ट. और वो जब ब्यूटिफुल सी, वो जब साउंड, वो टिंकलिंग साउंड, वो पैटर का साउंड जब बारिश का सुनाई दे रहा है, तो ही सेइंग दैट उस समय बहुत सारे ऐसे लग रहे हैं कि थाउजेंड्स ऑफ ड्रीम्स, इतने सारे ड्रीम्स जो हैं, शायद फैंसीज और ड्रीम्स जो हैं वो ओवरफ्लो होने लग गए हैं माइंड में. द माइंड विच वॉज बिजी,
राइट, लेकिन वो बिजी माइंड में बहुत सारे ड्रीम्स और फैंसीज जो है ऐसे लग रहा है कि ओवरफ्लो होने लग गए हैं. वी ऑल हैव एक्सपीरियंस, जब हम बारिश का टाइम होता है और हम देखते हैं तो हम वी स्टार्ट ड्रीमिंग ऑफ सो मेनी थिंग्स, यू नो, कि अगर आप स्कूल में हो और बाहर बारिश पड़ रही हो और पिटा पैटर रेनफॉल आवाज आ रही है, तो हम एकदम, हमारा देखो एटमॉस्फेयर कैसा हो जाता है. जैसे कि यार घर जाएंगे हम लोग, मकई खाएंगे, पकौड़े खाएंगे, मेरी मम्मी ने ये बनाया होगा, मेरा मामा ऐसा, यू नो, सारे ड्रीम्स वगैरह. तो यहाँ पर पोएट जो है, अब वो स्कूल बॉय तो नहीं है पोएट, तो पोएट के दिमाग में भी बहुत सारे थाउजेंड्स ऑफ ड्रीमी फैंसीज, बहुत सारे ड्रीम्स जो है वो ओवरफ्लो होने लग गए. एंड अ थाउजेंड रिकलेक्शन, और ड्रीम्स रिकलेक्शन मतलब पास्ट ड्रीम्स रिकलेक्ट. कौन सी चीज हम रिकलेक्ट करते हैं? रिकलेक्ट यानी जो चीजें, जो ड्रीम्स, जो इवेंट्स, चीजें हो गई हैं उनको फिर से हम याद करते हैं, है ना. तो उसी तरह ही जो पोएट भी जो थे उनको थाउजेंड्स ऑफ पास्ट ड्रीम्स जो है वो याद आने लगते हैं. ही स्टार्टेड रिकलेक्टिंग दोज ड्रीम्स, वीव देयर एयर थ्रेड्स इन टू वूफ, और ऐसे लग रहा था कि वो सारे ड्रीम्स को याद करके, रिकलेक्ट करके, ऐसे लग रहा था जैसे वीव कर रहे हैं, जैसे बुन रहे हैं. जैसे अपन अगर एक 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 थ्रेड को वीव करते हैं और कपड़ा बन जाता है, वीविंग, है ना. तो उसी तरह ही, यू नो, ही वाज जस्ट सिटिंग एंड, यू नो, थाउजेंड्स ऑफ पास्ट ड्रीम्स, रिकलेक्टिंग ऑल द ड्रीम्स, मे बी ऑफ हिज चाइल्डहुड, राइट, मे बी ऑफ हिज एडोलेसेंट एज, राइट. ही वाज ड्रीमिंग ऑफ ऑल दोज, यू नो, फैंसीज, ऑल ड्रीम्स, एंड ही वाज वीविंग, वो बुन रहे थे पूरा जो है उनको, सब रिकलेक्ट हो रहा था. एज आई लिसन टू द पैटर, वेन ही वॉज लिसनिंग टू द पैटर, ही वॉज लिसनिंग टू द साउंड ऑफ द रेन, ऑफ द रेन अपॉन द रूफ, वेन ही वॉज लिसनिंग टू द साउंड ऑफ द रेन अपॉन द रूफ, राइट. दैट मीन्स ही स्टार्टेड, सेकेंड स्टैंजा में बताया है कि हाउ हिज ड्रीम स्टार्टेड रिकलेक्टिंग. थर्ड स्टैंजा, नाउ इन मेमरी कम्स माई मदर. अब ये जो सेकेंड स्टैंजा में जो ड्रीम्स के बारे में बात कर रहे थे, ही वॉज ड्रीमिंग ऑफ हिज मदर, राइट. नाउ इन मेमरी कम्स माई मदर, एंड ही वॉज ड्रीमिंग ऑफ हिज मदर एज शी यूज्ड इन ईयर्स अगॉन, राइट. वॉट डज द पोएट रिकलेक्ट और ड्रीम ऑफ? ही इज ड्रीमिंग, ही इज थिंकिंग ऑफ हिज मदर, हाउ शी यूज्ड टू, यू नो, डू मे बी वो रेनी सीजन में क्या करती थी उनकी मदर, या यू नो द डेज गॉन, यू नो, उनकी मदर के साथ ईयर्स हैव गॉन, पास्ट मेमोरीज है जो उनको याद आ रही हैं. सो ही इज थिंकिंग ऑफ हिज मदर गॉन बाय, यू नो, इन द पास्ट व्हाट हैज हैपेंड. टू रिगार्ड द डार्लिंग ड्रीमर्स एयर शी लेफ्ट देम टिल द डॉन, एंड ही सेइंग दैट ही इज थिंकिंग दैट हाउ हिज मदर वुड लीव देम ड्रीमिंग इन देयर बेड टिल द डॉन. सेइंग कि ऐसी कोई सीजन होती थी या क्या, तो सुबह के टाइम पे मामा उनको ऐसे मतलब उठाती नहीं थी, उनकी मदर जो थी उनको ड्रीम करने देती थी टिल द डॉन. लाइक हिज मदर, ही इज थिंकिंग दैट हाउ हिज मदर वुड लीव देम, अपने बच्चों को वो छोड़ देती थी ड्रीमिंग इन देयर बेड टिल द डॉन. ओ आई फील हर फॉन्ड लुक ऑन मी एज आई लिस्ट टू दिस रिफ्रेन, एंड द पोएट इज सेइंग दैट एज शी लिसन्स, यू नो, एंड ही सेइंग कि आई कैन फील, यू नो, ही सेइंग दैट टू और शी लेफ्ट देम टिल द डॉन. ओ आई फील हर फॉन्ड लुक ऑन मी, ही सेइंग दैट आई कैन फील, ही इज रिमेम्बरिंग, ही इज थिंकिंग, एंड ही सेइंग आई कैन फील द फॉन्डनेस, द लव ऑफ माई मदर, आई कैन स्टिल फील, आई कैन स्टिल रिमेम्बर, राइट. ही इज ड्रीमिंग, ही इज रिकलेक्टिंग हाउ ही कैन फील द लव ऑफ हिज मदर, हाउ ही कैन रिमेम्बर फॉन्ड लुक, द लवेबल लुक वॉट हिज मदर गेव हिम. एज आई लिस्ट टू दिस रिफ्रेन, एज आई लिस्ट टू दिस रिफ्रेन मतलब कि ये सारी चीजें जो भी इवेंट हो रहा है, जो एक्टिविटी हो रही है, उससे मुझे, इट इज रिमाइंडिंग मी, द रेनफॉल ऑन द रूफ इज रिमाइंडिंग मी ऑफ माई मदर इन द
past who's looking at me with so much of love and affection, which is played upon the shingles by the patter of the rain. मतलब कि जो rainfall हो रही है, जो patter which is falling on the rain, with the patter of the rain which is falling on the shingle, right? और उससे मुझे मेरी मदर की याद आ रही है, जो हमें बहुत lovingly, बहुत affectionately जो हमें देख रही है, ऐसा मुझे लग रहा है, right? So in the first stanza, he has created an atmosphere of the rainy season. He has described the beautiful scene. Or second stanza mein, he's talking about his dreams and fancies. जैसे ही rain on the roof fall होती है, तो कैसे dreams जो है, thousands of dreams start coming into his busy mind. Right, and in the third stanza, he's talking of his mother in the past, and he's remembering how his mother loving and affectionate hands and affectionate love for them. Right, this is the poem, very simple poem. Now let us discuss the rhyming scheme. है ना, what is the rhyming scheme? आप ये देखो, अब इसमें क्या rhyme कर रहा है? अगर मैं ये बताऊं कि अगर एग्जाम्पल राइमिंग स्कीम ए, फिर देन ये बी, फिर देन ये सी, फिर अगेन देन दिस टीयर्स इज बी. Why? Because ये देखो spears and tears, it is rhyming, है ना? Spears and tears, it is rhyming, है ना? फिर आ गया ये pillow D, bed E. अब देखो bed and overhead, bed and overhead, it is rhyming. तो इधर भी हम E लिख देते हैं, right? Patter F. So what is the rhyming scheme? What is the rhyming scheme? Rhyming scheme is A, B, C, B, D, E, F, E. D, E, F, E. Hana, this is your rhyming scheme. This is your rhyming scheme. ठीक है? अब ये rhyming scheme है ना? ये आपकी हर स्टैंजा में राइमिंग स्कीम जो है वो सेम है. देखो अ हार्ट एंड स्टार्ट ये राइम कर रहा है, वूफ एंड रूफ ये ई वाला राइम कर रहा है. द राइमिंग स्कीम इन ऑल द स्टैंजा इज द सेम. व्हाट इज इट? ए बी सी बी डी ई एफ ई. ठीक है, दिस इज अ राइमिंग स्कीम. ओके, नाउ लेट अस डिस्कस अबाउट द फिगर्स ऑफ स्पीच. फिगर्स ऑफ स्पीच देखो, पहले तो आपको ऑल्टरेशन बहुत सारे मिलेंगे फिगर्स ऑफ स्पीच. अब देखो ऑल्टरेशन बहुत सारे मिलेंगे. देखो ऑल्टरेशन, ऑल्टरेशन मतलब द लेटर, राइट? द लेटर इज रिपीटेड, राइट? जैसे फॉर एग्जाम्पल अगर इधर मैं बोलूँ, देखो ये वाला एच साउंड, कैन यू सी दिस एच साउंड? ये देखो ह्यूमिड, हॉवर, ये एच साउंड इज रिपीटेड. फिर स्टारी में एस साउंड, स्टारी स्पियर, एस साउंड इज रिपीटेड. दिस इज ऑल्टरेशन, है ना? फिर देखो प्रेस का पी, पिलो इज रिपीटेड, राइट? देन यू कैन सी दिस busy, being, BB is repeated, thousands, recollection, ये दिया, there and threads, देखो th यानी th, ठीक है, th sound is repeated, okay, तो alteration भी है इधर, right? फिर another thing is, there is one more
यस, एक और भी है देखो, लाई एंड लिसनिंग, लाई एल ल, ठीक है, यस वेरी गुड। फिर दूसरा जो है इधर, दूसरा एक और फिगर ऑफ स्पीच हम देख सकते हैं यहाँ पर, देखो एक और फिगर ऑफ स्पीच है, इतनी पोएम सब कुछ समझ में आ गई। पोएम सब कुछ समझ में आ गई, प्लीज डू लेट मी नो। कॉटेज एंड चेंबर, कॉटेज एंड चेंबर वी आर टॉकिंग अबाउट द रूम, कॉटेज एंड चेंबर वी आर टॉकिंग अबाउट द रूम। जस्ट अ मिनट गाइज, Siddharth is joining now. Okay, great. If any doubt, please do let me know. If any doubt, please do let me know. Do you have any doubt in this? Okay, thank you for, if you do not have any doubt, thank you. Guys, I'll send you the course. As I've already sent you, please start studying and please start writing that in your notebook as an assignment. Many students have already written और उन लोगों ने मुझे check भी करवा दिया है, तो please आप लिख कर जो है check भी करवा देना. Okay बच्चा, okay. So thank you everyone. I am ending my session. God bless you all and love you all. Bye, bacha. Bye, dear. Bye, dear. God bless you, bitter. Bye. Bye. Bye, dear.